कुल्हड़ वाली चाय किस किस को नहीं पसंद। अगर घर में बनानी है कुल्हड़ वाली चाय तो जिसका है बहुत सरल उपाय, एक पैन में रखो तुम पानी और उसमें डाल दो 2 दीवले। जो दीपक होते हैं जलाते हैं उनको धो के डाल सकते हो आप, कोई दिक्कत नहीं है। फिर उसके बाद में जब पानी गर्म होने लगे उसमें डाल दो चीनी, और चीनी को भी उसमें उबलने दो। जब अच्छी तरह से चीनी घुल जाए, थोड़ी बहुत रह जाए कोई दिक्कत नहीं है, अभी तो बहुत उबलने वाली है। उसमें डालो 2 इलायची को पीस के, कूट के डाल दो। इतना अच्छा टेस्ट आने वाला है ना, एकदम कुल्हड़ वाला टेस्ट। देखना ये नई ट्रिक है जो कि आजकल खूब ट्रेंडिंग में वायरल हो रही है, तो आप इसको एक बार बना के देखो, बहुत टेस्टी बनती है। उसके बाद में चीनी और इलायची अच्छी तरह से जब उबल जाए उसमें डालो अपने चाय की पत्ती, जितना भी आप कड़क या जैसे भी पीती हो। मैंने अपने हिसाब से इसमें 1 चम्मच डाल दी थी। अब इसको अच्छी तरह से चाय की पत्ती को दीपकों को उबलने दो। उसके बाद डाल दो इसमें दूध, और दूध डालने के बाद में अच्छी तरह से बॉयल आने दो। इसको जितना हो सके जितना उबालो, बहुत टेस्टी बनते हैं। तो ये बन के हो गई है मेरी चाय रेडी कुल्हड़ वाली। आप इसे नमकीन के साथ सर्व